नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं नमो भारत न्यूज। मैं हूं शुक्ला। दोस्तों, जहां पर एक तरफ दिल्ली की सीमाओं पर बसे अवैध रोहिंग्याओं को अभी तक दिल्ली पुलिस और दिल्ली सरकार हटवा नहीं पाई है, जहां पर एक तरफ डासना के शिव शक्ति मंदिर के महंत यति नरसिंहानंद सरस्वती के ऊपर लगातार जानलेवा हमले किए जाने के प्रयास किए जा रहे हैं, उनके ऊपर लगातार जिहादी और मजहबी उन्मादियों द्वारा हमले करवाकर उन्हें मारने का प्रयास बदस्तूर जारी है। ऐसे में इन सभी मामलों को छोड़कर पुलिस उन मामलों की जांच कर रही है कि कथित आंदोलन में किसी ने एक पंचर वाले को गाली कैसे बक दी। वहीं भारत तेरे टुकड़े होंगे ऐसे बयानों में तो प्रेम भावना का रस टपकता है। खैर, आज विडंबना भी यही है, जिन मामलों को आज संसद और देश के अंदर उठाया जाना चाहिए तो उसकी जगह इन सभी मामलों के अंदर तुष्टीकरण का डिस्काउंट दिया जा रहा है। आज तक हम पालघर में मारे गए साधु के हत्यारों को अब तक सजा नहीं दिलवा पाए, लेकिन एक आंदोलन में किसी व्यक्ति ने पंचर वाले को गाली कैसे बक दी, उसको पकड़ना हमारे लिए आज बेहद ही ज्यादा जरूरी हो चुका है। लेकिन इससे एक बात तो सिद्ध हो गई कि जिस प्रकार से हम कमलेश तिवारी को नहीं बचा पाए, पालघर के संतों को नहीं बचा पाए, उसी प्रकार से अगर कल को नरसिंहानंद सरस्वती को कुछ हो जाता है तो उन्हें भी हम कोई इंसाफ तो दूर, हम उन्हें आत्मरक्षा तक मुहैया नहीं करवा पाएंगे। अंततः आपको समझ आ चुका होगा कि कहीं ना कहीं भारत के अंदर अब हिंदुओं की आखिरी तारीख आ चुकी है। भले ही अब इसे माना जाए या फिर नहीं, लेकिन कड़वा सत्य यही है। अब आखिर क्या यह पूरा मामला, वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आज आप कमेंट बॉक्स में बस करो केजरीवाल कमेंट करना ना भूलें और आप इस वीडियो को आज ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। साथ ही हमें आपके जैसे राष्ट्रवादी लोगों के सहयोग की जरूरत है, जो राष्ट्रप्रथम पत्रकारिता में अपना सहयोग देना चाहते हैं। देश या विदेश कहीं से भी सहायता राशि देने के लिए आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखे पैट्रियन लिंक पर जाकर हमसे जरूर जुड़ें। दोस्तों, दिल्ली पुलिस मेरे अंदर नहीं है, दिल्ली पुलिस अमित शाह के इशारों पर काम करती है। दिल्ली पुलिस अमित शाह की जेब में है। आपने ऐसे बहुत से स्टेटमेंट केजरीवाल को अक्सर देते हुए सुना होगा, जिसमें वो अपने मासूम से चेहरे पर एक मायूसी भाव से अपने इस दुख को जनता और मीडिया प्रेस के सामने प्रकट करते हैं। अभी दिल्ली कैंट के अंदर हाल ही में हुए हादसे के बाद भी अरविंद केजरीवाल यही कहते हुए नजर आए थे, जिसके अंदर भी वो यही दलील दे रहे थे कि दिल्ली पुलिस केंद्र के अंदर आती है और इसीलिए केंद्र को दिल्ली में कानून व्यवस्था मेंटेन करे। लेकिन यह दिल्ली पुलिस तब केंद्र के अंदर नहीं रह जाती जब मामला हिंदुओं का आता है या फिर कोई प्रदर्शन हिंदू समाज के हित के अंदर लिए किया जाता है, तब अचानक से सारी शक्तियां केजरीवाल के अंदर आ जाती हैं। अभी बीते दिनों रविवार 8 अगस्त को दिल्ली के जंतर मंतर पर भारत जोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई। इस आंदोलन में अंग्रेजी शासन में बने 222 कानूनों को समाप्त करने की मांग की गई। इसमें सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील और भाजपा नेता अश्विनी उपाध्याय के अलावा कई संगठन और उनके कार्यकर्ता शामिल हुए। अभिनेता गजेंद्र चौहान और कई शीर्ष लोग इस आंदोलन में शामिल थे, लेकिन कथित तौर पर इस आंदोलन के दौरान एक धर्म विशेष के लोगों के विरुद्ध अवांछित टिप्पणियां की गई और धार्मिक उन्माद बढ़ाने वाले नारे लगाए गए। इसका वीडियो भी बना लिया गया और इसे तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया गया, जिसके बाद जैसे ही धर्म विशेष के बारे में कुछ बोला गया, वैसे ही दिल्ली पुलिस ने तेजी से कार्रवाई करते हुए इस आंदोलन के संयोजक अश्विनी उपाध्याय को ही गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि पहले यहां पर एक बात मैं क्लियर कर दूं कि हम किसी भी ऐसे बयान का समर्थन नहीं करते जिससे देश की शांति में खलल पैदा हो, और अगर ऐसा कुछ बयान दिया गया है तो उसके ऊपर पूरी जांच होनी चाहिए और बयान देने वाले के ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। खैर, तो जैसे ये वीडियो वायरल हुई, उसके वायरल होते ही दिल्ली पुलिस एक्शन में आ गई और उन्होंने अश्विनी उपाध्याय को जेल में डाल दिया। अब यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि अगर दिल्ली पुलिस केंद्र के अंदर होती और केंद्र के इशारों पर काम करती तो भारतीय जनता पार्टी अपने ही किसी नेता को क्यों गिरफ्तार करवाएगी। जिससे एक बात तो साफ है कि दिल्ली के केजरीवाल जितने भोले भाले बनते हैं उतने हैं नहीं। अब भले ही कहने को दिल्ली पुलिस केंद्र सरकार के अंडर आती है, लेकिन उसे चलाते तो मुख्यमंत्री केजरीवाल साहब ही हैं। वरना आप ही सोचिए कि आज तक देश विरोधी बयान देने वाला कन्हैया कुमार को गिरफ्तार नहीं किया जा सका है। टुकड़े टुकड़े गैंग और उमर खालिद जैसे लोगों को कितने बाद में पकड़ा जा सका, वो भी जब केंद्र सरकार ने इतना दबाव बनाया तब। लेकिन वहीं जहां पर समुदाय विशेष पर बात आई तो दिल्ली पुलिस तुरंत एक्शन में आ गई। वहीं दूसरी तरफ अभी भी फ्लाईओवर पर बने अवैध मजार पर कोई भी एक्शन लिया नहीं गया है, उसे अभी तक हटवाया नहीं गया है। कथित किसान आंदोलन में से आए दिन खालिस्तानी समर्थन की बातें सामने आती रहती हैं। इसके ऊपर आज तक कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। जिन
टुकड़े टुकड़े गैंग ने सीएए और एनआरसी के विरोध में दिल्ली की बसें जला डाली, उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया गया। सीएए और एनआरसी विरोध के नाम पर जब दिल्ली और शाहीन बाग को बंदी बना लिया गया था, तब पुलिस ने कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन अश्विनी उपाध्याय को गिरफ्तार करना दिल्ली पुलिस की पहली प्रायोरिटी बन चुकी है। ऐसे में समझा जा सकता है कि दिल्ली पुलिस किसके इशारों पर काम करती है। जहां पर एक तरफ अश्विनी उपाध्याय को गिरफ्तार किया गया, तो वहीं दूसरी तरफ इधर इसी आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए आए बिहार के साधु नरेशानंद पर गाजियाबाद के डासना स्थित शिव शक्ति मंदिर में चाकुओं से जानलेवा हमला किया गया। इस पर मैंने आपको कल एक डिटेल वीडियो दिखाई थी, आप उसे देख सकते हैं। जहां पर एक तरफ साधु नरेशानंद अस्पताल में जीवन और मौत से जूझ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ अश्विनी उपाध्याय पुलिस की गिरफ्त में है। उनसे लगभग 6 घंटे तक पूछताछ चली। इस विरोध प्रदर्शन में हजारों लोग शामिल हुए थे। वो खुद को इस प्रकरण से पहले ही अलग कर चुके हैं और पुलिस से उन्होंने कहा कि आपत्तिजनक नारेबाजी करने वालों में उनका कोई लेना देना नहीं है। साथ ही उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की मांग की। वहीं इंडिया स्पीक्स डेली के संपादक संदीप देव ने भी इस पर अपनी बात रखी। उन्होंने कहा कि जहां 15 मिनट में हिंदुओं को खत्म कर देने की धमकी देने वाला अजहरुद्दीन अवैसी का भाई अकबरुद्दीन विधानसभा में बैठा है, वहीं कोरोना फैलाने वाले मौलाना साद को मनाने के लिए खुद एनएसए अजीत डोभाल को जाना पड़ता है। उन्होंने कहा कि लाल किले पर जिसके आंदोलन में खालिस्तानी झंडा फहराया गया, वो राकेश टिकैत अभी भी सीमा पर बैठा हुआ है और उसे कोई कुछ नहीं करता। लेकिन उन्होंने इस दौरान हरियाणा में किसान आंदोलन में रेप की घटनाओं पर भी बात की। साथ ही उन्होंने पूछा कि जब ये लोग बचे हुए हैं तो अश्विनी उपाध्याय को गिरफ्तार क्यों किया गया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सरकार रहती तो समझ आ सकता था कि वो हिंदुओं के खिलाफ है, लेकिन भाजपा सरकार में यह हैरानी वाली बात है। उन्होंने कहा कि पुलिस भी औपचारिक रूप से कुछ नहीं कर रही है और बता भी नहीं रही कि गलती क्या है। अंततः अब इसे हिंदुओं के खिलाफ एक अभियान कहें या मुहिम समझ नहीं आता है, क्योंकि बाकी देशद्रोही लोग तो अभी भी देश में खुलेआम घूम रहे हैं, अपना प्रदर्शन कर रहे हैं। लेकिन वहीं पर जहां पर भारत जोड़ो आंदोलन किया जाता है तो उसके संयोजक को ही गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाता है। बाकी आपकी इस पर क्या राय है, आप कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर ज़रूर करें, ताकि अधिक से अधिक लोग इस बारे में जागरूक हो सके कि दिल्ली में और इस देश के अंदर फिलहाल चल क्या रहा है और ये राजनेता किस प्रकार से आपको गुमराह करके कुर्सी के नीचे से सारा खेल खेल रहे हैं। बाकी तमाम देश और दुनिया की बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए आप बने रहिए नमो भारत न्यूज़ के साथ। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से उसको सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करें तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में लिखकर हम तक जरूर पहुंचाइए।